है उस्ताद, ये क्या तैयार हो रहा है? ये पिज़्ज़ा हो रहा है बेटा तैयार। अच्छा, हमने वो वीडियो पिछली भी नहीं भेजी है पिज़्ज़े वाली मुझे। हाँ उस्ताद, आज कौन सा पिज़्ज़ा बना रहे हो? बस जो बन गया, इसका नाम है जो बन गया। जो बन गया। जी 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 जी, वाह वाह, लग तो माशाल्लाह था अच्छा रहा है। अभी मज़ा है। खाने के बाद ही पता चलेगा। ये है चिकन पिज़्ज़ा। फतीजा खतीजा फतीजा है फतीजा फतीजा, फतीजा। वाह वाह